खांसी है, जुकाम है या गले में दर्द है तो हम जो न्यूरोथेरेपी का ट्रीटमेंट करते हैं 10 मेडुला बोलते हैं इसको। तो 10 मेडुला हम पहले लेफ्ट में फिर राइट में करते हैं, फिर 30 सेकंड का ब्रेक देके 30 मेडुला 30 टाइम्स घिसते हैं। वैसे उसको 15 बोलते हैं न्यूरोथेरेपी में, बट 30 टाइम्स घिसते हैं, फिर वापस से 10 टाइम्स घिसते हैं। तो ये खुद को करने के लिए आप कैसे करोगे, यहाँ से कान के नीचे से गर्दन तक 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30 सेकंड का ब्रेक। उसके बाद 30 टाइम्स करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 30। सेम यहाँ पे भी 30 फिर 30 सेकंड का ब्रेक, अगेन 10 एंड 10 सेम इसी कान के नीचे से ये बोन आता है यहाँ पे क्लेविकल बोन, यहाँ से लेके यहाँ से लेके और आप कुछ लगा लो कहीं जिससे कि आप अच्छी तरह से फिसले। तो ये है आपका सिर्फ और सिर्फ जुकाम खांसी हो उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका गले में दर्द है तो इसी को आप 18 टाइम्स करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 अगेन इधर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18। तो गले का जो भी दर्द है वो चला जाता है। ऐसे आप ये कर सकते हो 3 बार 30-30 सेकेंड के अंदर।